क्या आपने कभी देखा है ऊंट सांप को जिंदा खाते हुए? ये मंजर आपको हैरान कर देगा। सहरा की तपती रेत में एक हैरानकुन मंजर सामने आता है, जहां एक ताकतवर ऊंट एक खतरनाक सांप के सामने खड़ा है। जैसे ही सांप उसके करीब आता है, ऊंट अचानक हरकत करता है और पलक झपकते ही इसे अपने मुंह में पकड़ लेता है। लेकिन सवाल ये है, आखिर ऊंट सांप को खाता क्यों है? असल में सहरा में खुराक की कमी होती है। ऊंट मौका मिलने पर छोटे जानवर हता के सांप भी खा लेता है ताकि अपनी तवानाई बरकरार रख सके। और सबसे हैरानकुन बात, ये जहरीले सांप से जिंदा कैसे बच जाता है? ऊंट का मुंह और होंठ इंतहाई मजबूत और मोटे होते हैं, जो इसे सांप के जहर से काफी हद तक महफूज रखते हैं। साथ ही वो सांप को फौरन काबू में कर लेता है, जिससे सांप के काटने के इम्कानात कम हो जाते हैं। कुदरत के इस अजीब तवाजुन में हर जानदार अपने तरीके से जिंदा रहने की जंग लड़ रहा है।